Hello friends, welcome to ACU Speaking. In this video we are going to discuss 10 vocab which are related to nature. ये वीडियो सीरीज का थर्ड पार्ट है. इससे पहले के 2 पार्ट ऑलरेडी अपलोडेड हैं. आप चाहें तो देख सकते हैं. So without much ado, let's start the video. So the first word we have cave. Cave मतलब गुफा. Soil. Soil मतलब मिट्टी. Rock. Rock मतलब चट्टान. स्टोन. स्टोन मतलब पत्थर. स्मोक. स्मोक मतलब धुआं. पॉन्ड. पॉन्ड मतलब तालाब. वेव. वेव मतलब लहर. मॉस. मॉस मतलब काई. बुश. बुश मतलब झाड़ी. सैंड. सैंड मतलब रेत या बालू. तो ये थे 10 वर्ड्स रिलेटेड विद नेचर. अगर आपकी नॉलेज में कुछ नया ऐड हुआ देन प्लीज डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब द चैनल. वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. टिल देन कीप एसिंग योर स्पीकिंग. थैंक यू सो मच.